बाबू को देख लो, जेसेक्स चला रहा है भाई। जेसेक्स होते हैं उसको, उसकी पिक्चर है भाई साहब। क्या साउंड है यार, वाह। हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं नेम इज कैलाश और आप देख रहे हैं कैलाश मोड ब्लॉग। आई होप आप सब ठीक होंगे, अच्छे होंगे। तो गाइस मैं थोड़ा सा अच्छा नहीं हुआ यार, क्योंकि मेरा दिन ख़राब चल रहा है। और ये रहा सुंदरी पे मैं लगा दिया हूँ एग्जॉस्ट फुल सिस्टम एकरा वो भी। ये देख सकते हो कैटेलिटिक कन्वर्टर को भी हम लोग खोल दिए हैं। इतना लाउड हो चुका है यार, ये हद से ज़्यादा लाउड हुआ है। मैं सोचा नहीं था कि इतना लाउड होगा बोल के। एकरा वो भी देख लो। और बाइक देख लो फ्रेंड्स, कितना गंदा हो चुका है मेरा सुंदरी यार। उस दिन बारिश हुआ था तो बारिश से बाइक को निकाल दिए थे। ये देखो यहाँ तक कीचड़ आया है, सीट तक। और लाइट देख रहे हो, पूरा बैक लाइट गंदा हो चुका है। तो सुंदरी पे लगा हुआ है एकरा एग्जॉस्ट, जो कि बहुत लाउड है, बहुत लाउड है। चालान कर जाएगा यार इसको कहीं अगर पुलिस वालों ने पकड़ लिए तो। लेकिन मस्त लगता है यार। रुको मैं आपको अभी साउंड सुना दे रहा हूँ, थोड़ा सा वार्म अप करते हैं, फिर निकलते हैं यहाँ से। ओ भाई गाइस, साउंड सुन लो यार सुंदरी का भाई साहब, कितना तेज लाउड है यार। इतना दूर तक ये एयर प्रेशर इसका बहुत ज़्यादा लाउड है। और मैं तो डीबी कूलर को खोल चुका हूँ। आई होप मेरा आवाज़ आए गोप्रो पे। लाउड हो रहा है भाई, बहुत ज़्यादा लाउड है। मैं 2-4 दिन इसलिए गाइस ब्लॉग नहीं डाल पा रहा था, थोड़ा सा परेशान हूँ। किस चीज़ के लिए मैं परेशान हूँ मैं वीडियो में बताऊँगा आपको। और फैने देते हैं सुंदरी को, उसके बाद हम लोग निकलते हैं। बाइक कितना गंदा है ना फ्रेंड्स, सबको इसको वॉश भी कर लेंगे अपन लोग। और अभी हम लोग जाएंगे बागड़ी। मेरा कपड़ा को वहाँ पे देना है, पेंट का थोड़ा सा लंबा हो जा रहा है तो उसका कट करना है कपड़ा का। तो जाएंगे अभी। और गाइस बहुत ख़राब चल रहा है यार, क्या ही बोलूँ, इतना दिक्कत। और थोड़ा सा गर्म हो चुका है अपना सुंदरी। अभी हम लोग इसको निकालते हैं। उसमें फिर आपको साउंड सुना दे रहा हूँ भाई साहब, साउंड सुनो भाई, इतना लाउड है, देख रहे हो ना। हम सब सुंदरी के लिए इसको भी लोग रोड पे निकालते हैं, दहाड़े की सुंदरी अभी। ओ भाई, कमेंट करके बताना कैसा लगा साउंड। और बेटर एक्सपीरियंस के लिए गैस आप ईयरफोन पहन सकते हो। भाई साहब क्या साउंड है यार, वाह। यार साउंड तो मस्त आ रहा है। शूट हो जाएंगे। हाँ थोड़ी देर के आते ना वहाँ। भाई लोग उनसे मिलेंगे और फिर निकलेंगे। अभी लोग अभी निकल चुके हैं आगे। RS बाबू और साउंड सुन लो यार, साउंड हो रहा है गाइस। मैं बोल रहा था कि 2-4 दिन हूँ परेशान हूँ, मैं वीडियो इसलिए नहीं डाल पा रहा था फ्रेंड्स, क्योंकि मैं आपको पता है स्टॉक गोप्रो में शूट करता हूँ तो मेरा हायर स्पीड बहुत ज़्यादा आता है। तो उसको दूर करने के लिए गाइस मैं गोप्रो माइक अडाप्टर मंगाया था। और
वो मेरे GoPro Hero 8 पे नहीं लग रहा है, ऑडियो आउटपुट नहीं लग रहा है, तो थोड़ा सा क्या बहुत सा ज़्यादा परेशान हूँ यार, परेशानी हो चुका है, इसलिए मैं ब्लॉग नहीं डाल पा रहा था। उसको कैसे हटाए, अगर गाइस आपको पता है तो कमेंट करके बताना। अच्छा नहीं लग रहा है यार, उतना पैसा खर्च के मैं वो लाया हूँ और ये काम नहीं कर रहा है, थोड़ा सा बुरा लग रहा है मेरे को। और हायर स्पीड तो आपको जानते हो कैसे उनक्लास आता है मेरा वीडियो पे, तो GoPro है ना, इसलिए अच्छा नहीं आता है साउंड इसका हायर स्पीड पे। और मैं फाइनली बागड़ी पहुँच चुका हूँ। और ये बंद है गाइस, शॉप देख लो, शॉप खोलेंगे मालूम नहीं है, 9 बजने वाला है। थोड़ा साउंड सुनाता हूँ। गाइस यहाँ से निकलते हैं। जबरदस्त सिलेक्शन है यार, शर्म लग रहा है यार, बागड़ी बस्ती पे पहचान है, लोग जानते हैं। और यहाँ पे जोरों से चेकिंग चलता है बागड़ी बस्ती पे, बहुत ज़्यादा चेकिंग करते हैं यहाँ पे पुलिस वाले। साउंड यार, यहाँ से हम लोग जाएंगे राइट साइड। साउंड आता है फैन, लेकिन बहुत लाउड है, चालान कट जाएगा यार। मैं सोच रहा हूँ वापस दोबारा इसको लगा लूँ, क्योंकि इसको लेके गाइस आप लोग टाउन पे नहीं घुस सकते हो, बस्ती वगैरह में जहाँ पे चेकिंग वगैरह ज़्यादा चलता है वहाँ पे तो आप बिल्कुल भी नहीं जा सकते हो इसको लेके, बहुत लाउड है। इसको आके पकड़ लेंगे, सीधे आके पकड़ लेंगे, आप उसको कुछ भी नहीं बोल पाओगे, पूछेंगे भाई ये इतना लाउड कैसा है, उसको देखते ही पता चल जाएगा यार ये खराब भी लिखा हुआ है आफ्टर मार्केट डिवीजन से। कमेंट करके बताने का साउंड कैसा लगा। सिंदरी का सिरनी बन चुके हैं अब, ये रोड में दहाड़ रही है यार, ये सुन लो भाई साहब, बहुत ज़्यादा लाउड है। और जो बंदा दिख रहा है, साउंड सुनो, सुंदरी का ज़बरदस्त साउंड। तो भाई लोग वहीं पे करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे, तब तक बाय, टेक केयर, अच्छे से रहना। इस तरह सा ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके बताना, और साउंड कैसा था, सबसे पहले सुंदरी का साउंड कैसा था कमेंट करके बताना।